करने चबूतरे का कोना, ब्रेकअप के बाद पटी हो गए रोना, शादी के बाद पूरे बर्तन धोना। मियाँ भाई बोले तो बात ही खत्म, बड़ी बात से तो कर देते दफन, बड़े का है तो बोलो जी भाई, नहीं तो अपने से नहीं होता जी भाई, इसलिए पब्लिक बोलती हमको मियाँ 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 भाई, मियाँ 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 भाई, मियाँ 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 भाई, मियाँ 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 भाई, अपन को बोलते मियाँ भाई, मियाँ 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 भाई, मियाँ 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 भाई, मियाँ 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 भाई, अपन को बोलते मियाँ भाई। दिल्ली का लौंडा मुंबई का शाना, रैप